ਬਾਪੂ ਅੱਜ ਜਿਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਵੇਖ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸ਼ੀਂਹ ਵਰਗਾ ਜਵਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੌ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾਦਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ। ਮੇਰਾ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਆਪਣਾ ਕਾਰ ਮੁਖਤਾਰ ਹੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕਾਰ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੀ ਅੱਬਾ ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਰਾਜ ਚ ਰੋਣਾ ਟਕਾਇਆ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਬੁਰੇ ਲੱਛਣ ਛੱਡ ਦੇਵੇਂ ਤੇ ਦਾਰੇ ਦਾ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਫਿਰਿਆ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਟੋਕਦਾ ਫਿਰੇ। ਤੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਖਾਇਆ ਹੋਣਾ। ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਦਰੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ? ਤੂੰ ਕੀ ਦੱਸੇਗਾ ਕਮੀਨਿਆਂ? ਦੱਸ ਹੁਣ। ਓਏ ਨਾਦਰਾ ਜ਼ਲੀਲਾ ਕਮੀਨਿਆਂ, ਓਏ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰਾਂ ਤੋਂ ਮੁਜ਼ਾਰੇ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ। ਓਏ ਤੂੰ ਸਲਾਮੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਭੁੱਲ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਪੈਰੀ ਪੂਰੀ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਇਦਾਦ ਤੋਂ ਆ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾਰ ਨਾਲ ਲਾ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਉਹ ਤੇ ਨਾਲ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤਾਰਾ ਮਾਰਿਆਂਗਾ। ਉਹਦੇ ਸੀਨੇ ਜਾਗ ਲਾ ਕੇ ਕਦੇ ਸੁਖੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ। ਸਲਾਮੀ ਮੇਰੀ ਨਰਮਤ ਹੈ, ਨਾਦਰੇ ਦੀ ਸਖਤੀ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਚਪੇੜ ਦਾ ਬੜਾ ਹੀ ਰੰਗ। ਇੱਕ ਪੰਜਾਂ ਦਾ ਨੋਟ ਲਾ ਦਿਓ, ਸਾਰੇ ਰੰਜ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਓਏ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੇ ਚਪੇੜ ਲਾ ਦੇਣਾ। ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਅੱਤ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵੈਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਪੁੱਤਰਾ, ਉਹ ਛੇਤੀ ਨੂੰ ਲਾਗ ਮੇਰੇ ਹਿੱਕ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾ। ਨਾਦਰੇ ਨੇ ਬੜੀ ਅੱਗ ਲਾਈ, ਇਹ ਸਭ ਨੂੰ ਤੂੰ ਬੁਝਾ ਸਕਦਾ। ਨਾਦਰੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ, ਐਵੇਂ ਚਪੇੜ ਹੀ ਖਾ ਲਈ ਹੈ। ਉਹ ਸੱਚ ਪੁੱਤਰ ਜਿਸ ਤੂੰ ਕੰਮ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ? ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਇਆ ਜੀ, ਕੱਲ ਪਟਵਾਰੀ ਆਏਗਾ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਕਰ ਦੇਗਾ। ਚਲੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਜ਼ੀਆ ਮੁੱਕਿਆ। ਆਏ ਤੂੰ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਟੰਗ ਕਰ, ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਚੌਧਰੀ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਣਾ। ਕਿਉਂ ਤਾਇਆ ਜੀ ਉੱਥੇ ਖੈਰ ਹੈ? ਇੱਕ ਪੰਜਾਂ ਦਾ ਨੋਟ ਲਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੁੜਮਾਈ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਪੱਕੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ? ਲਾਵਾ ਛਿੱਤਰ। ਚੌਧਰੀ ਅਕਬਰ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਹਾਕਮ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਜਬਤ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਉਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਲਈ ਆਇਆ। ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਕੁੜਮਾਈ ਤੇ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਵਿਆਹ। ਨਜਮਤ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਇਮਾਨਤ ਹੈ ਚੌਧਰੀ, ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਭਾਵੇਂ ਹੁਣ ਗੋਲੀ ਪਾ ਦਿੰਦੇ। ਪੂਰਾ ਸੌਦਾ ਨੋਟ ਦੇਣ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਦੇਣਾ? ਮੂੰਹ ਦੀ ਲਹਿਰ ਬਹਿ ਤੇ ਹੱਥੋਂ ਭੁੱਕੜ ਤਾਲ, ਵਿਆਹ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਸਰਦਾਰ ਤੇ ਨਜਮਾ ਬੀਬੀ ਕੋਲ ਅੱਛਾ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਜੀ, ਰੱਬ ਰਾਖਾ ਜੀ। ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਏ ਪਿਆਰ ਦੇਖ ਭੁੱਲੀਆਂ, ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਏ ਪਿਆਰ ਦੇਖ ਭੁੱਲੀਆਂ, ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਪਾਲ ਤੇ ਖਰਾਰ ਦੇਖ ਭੁੱਲੀਆਂ। ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਏ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਹੋਏ। ਹਰ
इंशाल्लाह तेरी खैर होए। हाथ तेरे कलिया नू खिड़ना सखांगे, हाथ तेरे कलिया नू खिड़ना सखांगे, रूप तेरा वेख के ते मैनू नशे आंगे, मैनू नशे आंगे तेरे नाल आंगे। बाहर देख खोली ना चार वाल पाल दे, फरार देख खोली ना शाला तेरी खैर होए। चुप चुप अखे तेरे इत कई खोल दे, इत कई खोल दे, दिल दिता तेरे बार बेकी भूलना, प्यार वाले काल दे करार देख भूलना शाला तेरी खैर होए। तेरे ने तो दिल तेरे ने तो दिल वाले सारे देख भूले ना, प्यार वाले कौन से करार देख भूले ना जाना तेरी खैर होए। रमजू मैनू के बहुत खुशी हुई है कि अगले जुमे तेरी धी का ब्याह है, पर दूजी गल को चंगी नहीं लगी। मैं अगली फसल की कटाई दे ये रकम तुहाडी वापस कर देना। ओ फेर ओही गल, भई मैं तैनूं पहले भी आख्या कि मैं तैनूं कर्जा नहीं देना, तेरी धी दा ब्याह है तू ये 500 रुपया लै जा, पर ये वापस करन दा ना सोची। 1 2 3 4 ते ऐड पाए रब तुहाडा भला करे जी। ऐ इत्ते बड़ी आ चुकी है, मैं कहा 1 5 दा नोट इधर भी लाओ। ओए बकवास बंद कर। हां रमजू एक गल ते दस, तू ये मुंडे वाले अगे गल खोल ली है ते सरदार दी मंगनी है। अच्छा इस तरह करांगा, जिस तरह औरत अपने रस्म रुसम पूरी करनगी ना, तो मैं उन्हें तेरे पिंड भेज देंगा, मेहमान वाले थां मैं आ जावांगा। सत बिस्मिल्ला जी, वह भी साडे चौधरी ने जिस तरह तुम हो। मैं कह जो चौल वध जान ते आपे ही हत ना चुकी, मैनू भी बुला ले। सलामा पुत्र तू ही जम जम आ। अच्छा जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। मंगो तू मिंडी की मंगने ऐसा सारे भी देखी कुछ ना मेरे बादशाह। ए आई ओ आई देखी ओ इत जबरू दा मुकद्दर है, जबरू ने आज तक कदे हार नहीं देखी। जबरू तेरी इज्जत अज हार बन गई, रज्जू नु व्याह वाले आ गए। ओए रज्जू मेरी मंगे एक कदे नहीं ओ दे जबरू, रज्जू दी जान नु मैं पियत के। ओए रमजू ने मेरी मंग नु किसे होर नाल व्याह के चंगा नहीं कीता, अज मैं रमजू दे कल वाके दी थां ते। Thank you.
तुम चौधरी साहब? वालेकुम सलाम बाबा रमजूत, सुनाते चौधरी साहब खैर सब? तुसी मेरे गरीब दी धी दे व्याह ते आके मेरा बड़ा मान वधाता जी। ओ बाबा की शर्मिंदा व्याह करना है, ये तो साडा फर्ज सी। ते नाले गल सुन, मैं इत्थे बैठ नहीं आया, मैनू दस मेरे जिम्मे काम केड़ा है? सब तुहाडियां नेकियां। जो मेरी गल सुन, जबर तेरी धी रज नूं चौके दरिया ने नस गए। सुने रजिया जबरू ना नस गई? ओ चबरू, रज्जू मेरे हवाले कर दियो। मेरी राह विच तो हजा तारिया, तू अपनी मौत नू बाज पिया मारने। अजे तेन कोई लेख नहीं लगी, जे तुम ये डोली छड़ गए तो फिर इन लेख जरूर लगेगी। वो एक छबरू न गई सी, तेरे परत के आई, एक रात च दो सीटा सजा के हाली इन लेख ही नहीं लगी। करम दीना, एक गुंडे दे नाल मेरा ना एक सांच ना लै। मैं अपने मोए प्यो की कसमी, जे किसी धी भैन की इज्जत बचाना जुर्म है तो फिर मैं जुर्म जरूर किया। चौधरी हाकम दे पुत्रा, चौधरियां दे पुत्र भी कुचे गुंडे होंगे। मैं ये तो दस, उस गुंडे को इन बचा के सारी रात किस पड़ोले च बाग रखे? जबरू ने लड़ते आया जबू दरिया फैसल करम दीना, बेड़ी मेरे वसों बहर हो गई। इस गुनाह की पंड का पार चुकना मेरे वसों बहर हो गई। मुंडे का प्यो बन के नहीं करम दीना, कुड़ी का प्यो बन के सोच। इस बेगुनाह के मथे से गुनाहगार होने ठप्पा ना ला, ये बड़ा वड्डा कहर है। ऐ कहर तू तोड़िया तारिया, तू किस समय ना कि गरीब बंदे बगैर ने जड़ी तेरी झूठ खाएंगे। खून अपनी झूठ आप खाए, जिथे एक रात उथे सारी जिंदगी। सरदारिया जंज वापस जाएगी। धर्म दीना ठहर जाए, मैनू मर लें फिर मेरी लाश तो लंघ के चले जाना। ठहर जा करम दीना, डोली नूं तुसीं जनाजा बना के जा रहे हो, उहदे निकाह दे छुआरे खा के जाओ। वेश बच्चल नाल हुण कहड़ा निकाह करेगा? मैं करांगा। जिस गरीब दी पग नूं तुसीं पैर हेठा रोलिया है, उहनूं मैं अपने सिर दा ताज बनावांगा। मौलवी साहब, मेरा ते रजिया दा निकाह पढ़ाओ। आ रजिया, तुसीं ने करके वखाते ही अब्बा करते, मैनूं बेदखल ते ला दे सारी जदाद दाए दे ना। चुप कर जा नादरिया, मेरे कलेजे तो होर फट ना मार, और मैं और जाके पता करना।
मेरी पग तू शरीकों ने पहले तोल दी है। मैं तुहाडी पग का शिमला इन्ना कुचा कर दिता है ताया जी कि वाल तकन लिये शरीकों के सिरों तो पगा डिग पैन। मैं सुनमाने की टोलती हुई जिंदगी की बेड़ी का मलाह बन के तो खानदान का ना डोबिया नहीं तारे है। अगे वधो ताया जी ते अपनी नूह के सिर पर हाथ रखो। ओए मेरी नूह वो है जिन्हों मेरे मोए भरा ने अपनी जिंदगी नूह बनाने का फैसला किया। बंदियों का फैसला सी ताया जी, ते तकदीर का फैसला है, ते तकदीर के फैसले अटल होते हैं। फिर मेरा फैसला भी अटल है। मतलब है फिर मैं भी इनू तलाक दे के इतने रह सकना। ताया जी और एक पासे तेरा ताया ते दूजे पासे एक कामे दी थी, एक पासे इज्जत दौलत है दूजे पासे भुख ते नंग, तो मुझे क्यों चुनना है? अज पता लग रहा है ताया प्यो नहीं बन सकता। तुहानू अपनी इज्जत दौलत हवेली मुबारक हो। मेरे रब की दुनिया बड़ी वड्डी है, मैं मेहनत मजदूरी करके भुख नंग च जिंदगी गुजार लांगा, पर अपने अल्लाह ते उहदे रसूल नूं सामण बना के कीता होया वादा नहीं तोड़ सकता। चल रसिया हाँ चलिए। तकदीर अल्लाह दी कौन मोड़े, तकदीर पहाड़ पलट दिए, यूसुफ जे पैगंबर जादे अनु तकदीर को बीच सट दिए। दस जग दे रब्बा होई की ए खता, दस जग दे रब्बा होई की ए खता, जुड़े मर्द सानू के जुड़े मर्द सानू तू दिती सजा, दस जग दे रब्बा होई की ए खता। चले हो जाए तीर जेड़े दिल गए ची, चले हो गए तीर जेड़े दिल गए चीर, अज पल कंध खुले फिर सुक गए नीर, अज नुआना नो वेखो मस हो गया जुदा, जुड़े मर्द सानू तू दिती सजा, दस जग दे रब्बा होई की ए खता। चौधरी जी, चौधरी सरदार पिंड छोड़ के चला गया। चला गया? अफसोस है इस गल का, क्यों ने मेरे को एक बार भी माफी नहीं मांगी। 5 रुपये लाओ मैं भी मगर
चौधरी साहब दुध पी लो। दुध नहीं है सलामू, मैनू जहर लिया के दे दे। आज फिर नादर ने 20,000 रुपया चुरा ली। बड़ा नसीबा वाले 20,000 चुरा के ले गए। असी अज तक 5 का नोट नहीं चुरा सके। तू चुरा ला मिया, चुरा ला। नहीं चौधरी साहब, तुम्हारी चोरी तो करे जिन्हें मुजरा सुन के अत चुकनी हो। नादर मुजरा सुन दा जद कभी शराब शुरू पी लवे। नादर शराब ही पीता है। माफ करना, गलत बड़ी। कोई बात नहीं, आज तू चौधरी सरदार नाइट ड्यूटी करेंगे।
नाइट ड्यूटी? हाँ बंद है ठीक। की गल है वीरा? चौधरी सरदार नूं मुद्दा हाथ मशीन आ गया पर उन्होंने तुम बुलाया। चल वीरा प्राइवेट ते जबरदस्त प्राइवेट चौधरी सरदार दी बीवी ते छोटे मैनेजर दे कमरे वल ओ ना सोए माजे अखे अमत आने लियो कौन है तू? तू मैनू नहीं जान पर मैनू तेरे प्यार दी पहली झलक नहीं तेरा दीवाना बना दिता सी सोनिया। मैं एक शरीफ ते इज्जतदार आदमी दी बीवी हां मैंने शराफत दी जबान नाल गल कर प्यार दी जबान शराफत दी जबान नालों ज्यादा मीठी होती है। मेरे प्यार का जवाब प्यार नाल दी के खुशियां दी से सजाना रही हां। मैं इस मिल दा मैनेजर? तू मैनेजर है या मालिक है? मैनू इहदे नाल की ए बुआ खोल दे। ए बुआ मैं तेरी तकदीर ते बुए खोलण वास्ते मत कीता इज्जत लुटा के तकदीर सवारन वालियां होण होणगियां बाहु मैं गरीबी चखा खोलियां ने दौलत की चमक मेरी अखा बंद नहीं कर सकती। ऐस कमरे में आई औरत मेरी मर्जी तू बगैर बाहर नहीं जा सकती। मैं जरूर जाऊंगा। बड़ी जान पाई गई की होया गोदाम जग लग गई डिगदा करना को उठना गल कर तेरे घर ही जग लग गई है और तेरी जनानी छोटे मैनेजर होने को गई है की बकवास बकरी है। मैं छह बकरिया जल्दी नाल पहुंच के तेरा सचमुची प्राइवेट ना हो जाए चौधरी जल्दी कर। इस सुखे बास ने मैंने कह के बुलाया थे कि तुम जख्मी हो गए हो। ओए कमीनिया तुम मेरी रात की ड्यूटी इस वास्ते लवाई सी? गंदे खून नाल अपने हाथ ना रंगो ते तानू कुछ हो गया ते मेरी इज्जत दी रखवाली कौन करेगा? तू मैनू बच्चियां दी कसम दे के इस कमीने दी जान बचा ली है। अर्जिया ऐ जे दारा थाने दा साहब दारिया इन्होंने तेरे खिलाफ पर्चा करवाया है कि राती तू इन्हां दी मिली चोरी कीती है। ए झूठ बोलदा थानेदार जी अपने जुर्म से पर्दा बांध ली मेरे से तुम ला लिया इन्हें राती मेरी बीवी की इज्जत हाथ पाया से। तुम पर्चा करवाया? मैं अपनी इज्जत का टटोरा फेरना मुनासिब नहीं समझा था जी। अपने घर की तलाशी देना मुनासिब समझना है कि नहीं? की मतलब? मतलब सीधा साधा है असि तेरे घर की तलाशी लेने वास्ते आए हैं। लो तलाशी। राती मेरी बीवी ने मैनू बच्चिया की कसम दे के तेरी जान बचा ली सी हूं मैं तेरी जान लेके सह लवांगा। सुन लिया जी थानेदार जी? सुन लिया। गुंडा लगता है यहो जहा कमीने शरीफा गुंडा बना देंगे। देखो शरीफा अपनी शराफत का सबूत। थानेदार जी सानू नहीं पता थान साढ़े घर किस तरह आए। तू चुप कर रजिया किस तरह पता हो सकता है बीबी? पता तेन है जिन्हें चोरी की है लाल हथ करी इस चोर न। मैनू चोर ना कहो थाने दारा आ करना है। करे कोई पर कोई जादी होई ए धरोई रे कोई पर कोई गाड़ी होई ए धरोई हे हो जई अनहोनी फसो पहल कब होई चंगा तेरा इंसाफ
चंगा तू ए खुदा तेरे जुरे मड़ सानू तू दिती सदा दस जग देगा रब्बा कोई की ए सदा कोई की ए सदा कोई की ए सदा कोई की ए सदा तकदीर ने साढ़े दोवे के बीच लोहे की दीवार उसार दी है मेरी एक साल की सदा तुहाडे ते पहाड़ बन के टिकी है तू गली इस पहाड़ में किवें डावेंगी मायूसी गुनाह है सरताज औरतां ते बेवा होके जिंदगी गुजार लैंदियां ने ते मैं अपने सुहाग की उड़ीक एक साल नहीं गुजार सकती एक गल नहीं मैं ते गुल्लू ते बिल्लू का सोच रहा तुसी अपनी खैर मनाओ उन्हां दी फिक्र ना करो मैं उन्हां कलियां नूं फुल बनाने लई अपने लहू नूं विद्युत बना देंगे पर तू उन्हां नाल लैके क्यों नहीं मैं नहीं चाहती सरताज कि उन्हां कलियां ते जेल दियां कंधां दा परछावां भी पवे ठीक सोची रजिया उन्हां नूं पता भी नहीं लगना चाहिदा कि उन्हां दा प्यो जेल च मुलाकात दा वक्त खत्म हो गया वक्त खत्म हो गया वक्त कदों खत्म होता है बंदा आप ही खत्म हो जाता है मेरे हाथ में तेरे नसीबा का ताला रजिया चावे ते खुल जाए चावे ते बंद हो जाए ये मेरे नसीबा का ताला नहीं बहू बेअकली का ताला है जड़ा रब ने तेरी अकल से मार दिता है मैनू इस क्वार्टर नालों कबर चंगी है जिथे इज्जत नाल बनाई ते जावा आ पुत्र तोड़ी के पूजे रोंदे दिलों दी सदा
तेरे जुरे मर्द सानू तुए दिती ए सजा दस जग दे अलगा होई की ए खता कल सवेरे मैं अदालत पेश करके दारो लमान भिजवा देंगा तुम इन्हू रोटी शोटी खुआ तो मेरे दूसरे बच्चे का पता करने की कोशिश करना पर खाना तो खाते जाओ खाना खाना मैं वापस आके खावगा अजय थाने कई जरूरी काम बाकी ने अच्छा जी खुदा बेटा पेन सैजू जी बीबी जी तू एना ले रोटी ते बच्चे ले दूध ले आ अच्छा जल्दी ना बेटा पेन ऐसे नहीं ऐसे रह शुक्र से पेन मुसीबत का मुकाबला बहादुरी नाल करी जाए मेरा दूजा पुत्र अगले कितने होएगा और जिथे भी होएगा अक्षा देवबा जी नू लभ लेंगे पर तू मैनू यह ऐसे दस तू कौन है तेरे नाल बीती की जड़ी मेरे नाल हुई है रब किसे नाल ना करे कदी मेरा भी तेरे वगर हसता ते वसता कर से ते मैं चंगी भली जिंदगी गुजार रही सा ठीक सोची रजिया उन्हां नूं पता भी नहीं लगना चाहिए कि उन्हां दा पिओ जेल च चुप कर जाना इस वेले तेरा दिल दुखिया है ऐ गल्लां तां हुंदियां रहिंदियां तू इत्थे आराम नाल रो मैं तो एक गरीब की सदा बूटा अपने खून ने हरा किया फिर मैंने खुदा तरसी की यह सदा क्यों मिली है बाबा ए दुनिया मोतियां रोल दी है ते फुलां नु साड़ दी है पुत्रा तू बाबा इतने किस जुर्म चाहे बेजुर्मी दे जुर्म विच दुश्मना ने नाले मेरे पुत्र नु कतल कर दिता ते नाले साड़ी जमीन भी सांभ ली ते नाले मैं कैद करवा दिता वो बाहों वाले सन ते मैं बेजोर हूं तेरा इस दुनिया च कोई नहीं बाबा क्यों नहीं अल्लाह मेरे मोए हुए पुत्र दी निशानी मेरी जीरा नु जीवंदा रखे तेरी जीरा दे सके खुदा मेरे पुत्र कर भी खुश रखे जे मेरा गुल्लू ना मिलिया तो मैं मर जावांगी तू फिक्र ना कर पैना मैं तेरे गुल्लू पुत्र नु लभन की पूरी पूरी कोशिश कर रहे रब करे मेरा गुल्लू मिल जाए फिर मैं ताड़े ते बोझ नहीं रहांगे एहो जी गल ना कर पैन मैं ते तेनू हमेशा हमेशा ही अपने घर रखने का फैसला कर लिता है तुसी अदालत को इजाजत ले लो जी हुण मेरी भैन ते मेरे कोल रहेगी ए ते तू मेरे दिल की गल की नजमा अच्छा मैं थाने चलना शायद तेरे दूसरे पुत्र का कुछ पता लग गया होवे अच्छा खुदा हाफिज़ दो पही है मेरे पुटू डे नलके चौधरी जी तुरी तो शहर चौधरी सरदार मोहम्मद होरां नूं लभन गया सी ऐ बाल किहदा चुग लिया आंदा जे ये शहरों मां प्यो तो विछड़िया लभ गया सी तू सुना शाली दी मां दा की हाल है चौधरी जी तुसीं 100 दा नोट लाया सी हराम है उहदे विच 50 दा नोट भी बचिया होवे ओह 100 दा 100 मैं हकीम होरां नूं पूछ दित्ता पर उस हकीम नामा नीम की दवा ने असर ही कोई नहीं बखाया ते उन्हें शहर ले जा अस्पताल दाखिल करा दे ना चौधरी साहब बोती अत ना चुको अस्पताल सीधी सड़क मोया की मंडी नू जांदी जे ऐ रब कोलो खैर मांग चंद्रया ले फिर इन शौके दर्जी को ले जा ओदा शागिर्द कर दे और नहीं बेवकूफा करी कि ऐ चोरी हुंदा पुत्र इन पांच छह सोने सोने जोड़े सी हुंदे ने बड़ा कोजा पुत्र Thank you.
ਰਾਤ ਫਜ਼ੂਲ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਾਰੇ ਯਾਰ ਆਹ ਤੋਲੇ ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੇ ਦੋ ਕਾਨੂੰਨ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਦੂਰੇ ਬਰਮਾਇਸ਼ ਦਾ जेल चो जिंदा बाहर चला गया जीरा प्यो ते भरा का प्यार सर दिया मैं मुड़िया वापस तो नहीं लिया सकता भैया पर मैं मरने वाले भाभे ने वादा किया कि जेलो बाहर जाके तेरी तीनों अपनी दी समझांगा अल्लाह तन वीर जेल से जल्दी बाहर ले आवे एक वादा कर भैन कि तू कदी कदी मेरी तीन मन मिलाने ले आया कर अच्छा वीर बीबी जी बच्चा स्कूल जाना से टांगा चलो चलो बच्चे चल शाबाश नाच जा नाच जा मेरे हमीद ने अफशा नाल स्कूल पाके तू मेरे ते बड़ा वड्डा एहसान कीता है नशमा एक पहल दूजी पहल में कुछ करे तो एहसान नहीं होता रसिया मैं ये हमी भी तो मैं अपने को कर सकनी हूँ हुने फूल ने अपने हाथों नाल मेरे बालों में सजा दे वालेकुम सलाम मैं क्या तू मैनू लुक लुक के फूल क्यों मार रही गलती हो गई है हुन मैं थानू फूलां दे बजाए रोड़े मारिया करांगी की के पति हाथ ना चुक नहीं तो तैनू कोई चुक के ले जाएगा अब्बा अपने इस चौधरी दे झूठे पुत्र नु समझा ले ठहर जा तैनू और समझ जा चौधरी छीते साहब तुसी हुन बच्चे नहीं रहे नाले शाली भी जवान हो गई है तोडो इस तरह बालां वाले नु लड़ना चंगा नहीं लगता अब्बा मैं जवान हो गई हां तो हुन निक्की जई बालनी है जाके शीशा वेख किन्नी हट चुकी हुई है तू शराब शुरू कर दी चल हूं चला जा छेती जा
सलामी जी शाली हूं जवान हो गई है एदा कोई फिक्र कर तुहाडे हुंदे मैनू फिक्र करन दी की लोड़ है लिया फिर कड्डो एक पंजा दा नोट हाय ला बेटी वाकई जवान हो गई है मेरे क्लब ने एक कितों दी दलील हरकत चोरी करके सिगरेट पीना यार गल ए जे यहोजी हरकत ना करिए जेल च
ते जेल निरी जेल ही लगे। हाँ। ते बाकी रह गई क्लब की गल तो तेरे को कादा लुका है। हाँ। तू यार है मेरा। हाँ। मैं बैरा सा क्लब आया ना अपनी असल गल से। उस क्लब का मालिक सी बुढ़ा जा अंग्रेज ए टैप। हाँ। बीवी सी पता नहीं मार करेट के की नाम सी बहन होनी पूरी पूरी मैं कह रही मैम इधर आओ तेन मैं नहीं समझा तू घबरा ना लो बो जी बड़ा नहीं ना तेरी मैं बहरा है खासा मैं बाद बुलाऊ गिरी एक दिन की अल्लाह का चांस की होंगे की वो जरा सी ना वो मर गया मेम ने मैं बह के नहीं हूँ मैं नहीं इधर आओ हम तुम्हारे साथ निकाह करेगा तुम्हारे साथ लो बाबू जी ने मैंने निकाह उनकी बेड़ियां घर को होगी निकाह होया तो दो बच्चे पैदा होने से नस गई तेरे चो नहीं तेरे चो बकवास ना कर निकाह तेरे ना होया बच्चे मेरे जो किस तरह हराम यार दे सन यार पागल आदमी खुदा दे बात ते गल ते पूरी सुना सुना तो पूरी गल सुना वो जो नस गई तो जांदी क्लब मैन दे तैनू ओदे बाद मैं फिर कीतियां ना ऐशा तू कातो बाहर हो गया होगा ना उस तो बाद साल नहीं तो सुनी हां हां थोड़े च बहुता पै जाते पार जांदा बस मैं पाट गया पाटिया पिया जी ओदे बाद होया की जनाब आली मैं क्लब च नजायज काम शुरू करते होगी जुए शराबा पंगा चरसा संबकलिंग कतलो गारत हर चीज मैं चैंपियन जनाब मैं पूरा रूज ते सा ते मेरा की यार सी बहरा मेरे को कह लगा दराना और तू किस खानदान तो तलक रखना है अपनी औकात भूल गया उन्हें तो कहना ही सी लो भा जी मैनू बड़ा दुख होया दी गल सुन के असि सोफिया ते कलीना ते जुए खेडन आले ओदी गल सुन के मायू गैरत मैं थड़े ते जाके दाना सुटना शुरू कर फिर भी आई तेन कह सुन तो सी अगे थे बह के दाना सुटे इधर दाना सुटे उधर पुलिस आ गई नानी सी फोर पुलिस तो लो जी हाथ कड़ी ऐ असी खलोते और खैर छड इना गल नु तू ए दस तू जेल चो रिहा कदों होना कल चले जाना यार कल तो मैं भी रिहा होना सदके जावा फिर तो बहुत अच्छी गल है तो सीधे क्लब चलांगे मैं तेन अपनी नवी डार्लिंग ना मिलावांगा नाले तेरा भी टांका उथे कि नहीं यार चल ही नहीं मैं तो मुद्द तो अपने बीवी बच्चों मिलने तो पहले दर्शना पहला उन्होंने लभागा सब खैर करे एक दिन बकाया एक दिन तो एक सेकेंड बन के निकल जाना नहीं चल ही नहीं मेरे लिए तो एक दिन उम्र तो भी लंबा हो गया मेरा तो जी करता है मैं पढ़ लग जा आखरी पर्चा भी फर्स्ट क्लास कर दिता है खाला जी तुसी देख लेना मैं फर्स्ट आवांगी अल्लाह तेन कामयाब करे तुझे अम्मी जी आज तो मैं भी अपनी प्रैक्टिस शुरू कर दी है हूं कोई मुजरम भी सजा को नहीं बचेगा हर मजलूम उसका हक मिलेगा वैसे खाला जी ने भी सोचना चाहिए कि मैनू मेरा हक दे हाली कुछ करके तो दिखाओ वकील साहब प्रैक्टिस शुरू की थी पहला दिन है तो फड़ा मार रहे हो मैं ला फर्स्ट डिवीजन पास किया तुम जो बी ए फर्स्ट डिवीजन पास कर लोगे ना फिर मेरे गल करना ऐसे वे हो गए दोवें पर हाली भी बच्चिया वगर लड़ते हो अच्छा जनाब वकील साहब हम चल के मेरा पर्चा देखो तो मैं दसो कि मैं ठीक करके आई हूँ या गलत तू की सोच रही है दस यार कुछ नहीं हमीद ने वकील के रूप में वेख के एवं कुछ याद आ गया जी बात कर जाओ जी फिर फ्रेंड इतनी हवा ना भर के पेंचरी हो जाए या चार दी उम्र बाद बार दी हमार खा दी है दुनिया देखी है अजय तो कुछ भी नहीं देखा अजय तो मैं तेन खावगा इतों मैं तेन सीधा क्लब लैके चलागा उ पूरिया जिन्या मेरिया डालियां ने ना उन्होंने तेन मिलावगा उ फिर यात्रियां करा शराबा पियाँ लम्मी है याची नहीं यार चार दी मैं याची भी पहले ही नहीं लिया क्यों यार कमाल का कर लू कोई सेंटी फैन आदमी और मैं तेरे से लखा रुपया खर्चन की सोचन दिया तू कह लगा मैं याची कर ली पैदा नहीं हुआ मैं जैसे लग रहा तू अजे पैदा नहीं हुआ चल सारी दुनिया ने इस जेल दिया अन्निया से गोलिया कंधा में एक बेगुनाह की जिंदगी रोल दी है मैं इस
दुनिया का रोक बिगाड़ दिया। चौधरी साहब मैं तो भूल ही गया था, आज शामी तुसी मेरे घर आना, तुहाडी दावत है। कोई पिछले का खत्म कराने ही बोती आते ना चुको चौधरी साहब, पिछलियां दा खत्म नहीं अगलियां दा दरूद कराना। तुसी कहा थी ना शाली दी फिकर कर, तो मैं फिकर कर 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 के पागल हो गया। फिर मैं गौर किया ना तो शहरों एक रिश्ते दी दस पई। मैं अज ही मुंडे दे माँ ते प्यो नूं बुलाया, उन्होंने शाम नूं 4 बजे दी लारी ते आ जाना। फिर तो सलामू मैं जरूर आवांगा। ओ शाली तेरी धी ने साडी भी है, पर एक गल याद रखी, उन्हां दी खातर तो आ दिओ चंगी तरह करी, साडी इज्जत दा सवाल है। ते कड्डो फिर एक पंजां दा नोट। सुट लै शिमले दिए मिर्चे, ए लोग तेरे थिंदे पिंडे वल बड़िया भुखिया नजरां नाल तक रहे ने। तकदे ने तकन हसमान खान, मेरा की बिगड़दा है? तेरा ते कुछ नहीं बिगड़दा, पर मेरा खून खौल रहा है। किधरे कुलमा दे पिंड पहुंचन तो पहले किसे अपने चामके नु मेरे हथों कतल ना करवा दे, सुट लै कुंड। मैं कहनी हां मैं कुंड नहीं हूं सुटना, नहीं हूं सुटना, नहीं हूं सुटना। आओ जी आओ, डांगा खाली है। हाँ लीला, मेरी घर वाले की बांह हाथ लाते। हाय हाय, क्यों लाल पीले पे होंगे हो? की होया, कटड़ी फल लग गया, मेरी बांह नु हाथ लग गया थे, मेरा कोई पासा लग गया। छड दे कटड़ी, असी नहीं तेरे टांगे ते जाना। आओ जी तुसी मेरे टांगे ते बैठ जाओ। ओए ए होई ना मर्दा दी मर्दा नाल गल। ओ जी असी ते कदर ही मर्द मुछरी करन वाले आ बुजुर्गो। ओए कुछ थौ कर, एक मुंह पाड़ के बुजुर्ग कहता है मेरी उम्र को तेरे को बाती ते नहीं। ओ माफ करना भाजी, मेरी ताड़ी उम्र ते मेरे को भी बड़ी घट है। ए टांगे वाला मेनू को समझदार लगता है, एदे नाल ही बह चलिए। सवारी अगे बह जाए। चल फिर तू ही अगे कौन है, चल देख नहीं बसंतिए, जे अगे बहना ही ते कुंड कट के रख। ने मैं कुंड नहीं हो कटना, मैं ते अपनी नूं नूं वी ना अपने पुत्र नूं नवें नवें फैशन दे कपड़े पवावांगी। ते जे फैशना दा एडा ही चाही ते दुपट्टा ला के लक नाल बन ते ओ शीरी वांगू टपना शुरू कर दे। मैं क्या, तुसी टांगा चलाओ जी, एन ते पक पक करन दी आदत है, चलाओ वी ना जी। हाय जी, चलो वी ना। जिदे होइए फिर ओदे ही होके रह जाने। छड़ दे मैनू, तेरी ओ कुछ लगदी वेख, मैनू किने गुस्से नाल वेख रही है। ओ छड़ दे मैनू, उधर वेख तेरा खामद किड्डे गुस्से नाल तक रही है। जे ए तेरी वोटी है ते पहले एनू तलाक दे। ओ मैं हुने इस लुक दे ड्रम नू 3 तलाका देना वा इको वेरी। मैं हुने इने को तलाक लेनी आ इस मुछा वाले कुकड़ को। बिल्कुल ठीक है। बेवफा दगाबाज मक्कार औरत, मैं सूरज डुबन तो पहले पहले तेनू 3 तलाक देवांगा। वे मैं रात पैन तो पहले पहले तेनू तलाक देवांगी बुढ़िया कुकड़ा, बुढ़ा टगिया। ओए मैं हुणे इस टाइम फरोज कोल जाना वा, हुणे तेरा फैसला मुकाना वा। मैं पहले जावांगी। मैं तेरे को पहले मैं जावांगी।
समझे ना मारो बेसबरिया फ्रूट नू तेरे लिए नहीं तेरे कुड़मा वास्ते ने चौधरी साहब बोती यातना चुको जेड़े अजे तक नहीं आए मैनू तो लगता मेरे कुड़म की वोटी ने उन्हें फड़ा दिता है मैनू ऐ लगता है सब कुछ मैनू ही खाना दफना पाएगा चौरी तुसी इत्थे बैठे हो मैं तुहानू वेली च वेख के आया वा ते नाले वेखना जेड़े पटवारी साहब ने ना वो घोड़े ते बह के लगे ही आउंदे ने लै वे सलामू मैं चलना और तेरे कुड़म की खबर लारी हो रहा अच्छा जी चौधरी साहब सलामू के कुड़म कौन ने यार शहर आना सी हले तक आए नहीं हला हला इदा मतलब है कि शाली का ब्याह शहर च हो रहा है होर कितने हो पिंड आलिया ने तो खबरें अपने मुंह नूं जंदरे मार लेने अब्बा मैं शहर नहीं जाना शहर क्यों नहीं जाना पुत्र उधर कर्फ्यू लगे मैं हवेली च रह के चौधरी जी की खिदमत करांगी ले आए हाय हाँ चौधरी जी तुसी खामोश क्यों बोलते क्यों नहीं जे मैं शहर टुर गई तो तानू सवेरे सवेरे लस्सी का गिलास कौन देगा दवाई खाने लई दुध कौन गर्म करके देगा पूरी हवेली च बौकल कौन देगा ते फिर ताडा कमरा किन्ने साफ करना मझां गाउन पट्ठे कौन खुआएगा ओ बस बस पुत्रा जो मुकद्दर च होया हो जाएगा लै भी सलामों से चलने चल पुत्र चल उठे छी दिया चल पुत्र मैनू कोई खान पीन का भी तो मौका दो ताश बनाना लिया तेरा बेड़ा गर्क हो खेडते हुए तो घर बार का भी पता नहीं लगता लै बई भरा बारह बनाए नी बारह चुके तेन अल्लाह चुके अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम ये नौ ये प्राइवेट मेरा मतलब है कि सवारी नहीं पाऊंगा कमरा जेलो ही आया कमरा है की गई चन चढ़ गया मैं वेखा अल्लाह बार यार चौधरी यार कमा ले पे सुना इधर साडा सिर ते कबा वर्गा हो गया बिल्कुल जो आने की खाना रहे भी अंदर जेल दे दूं खाना की है बस तन की दसा बीवी बच्चों के काम के विच ही बस ध्यान रहंदा है इधर उधर तुझ ताने वेला वक्त बिगुण ताज तो गुजार दे यार अच्छा यार गल सुना मेरी बीवी रजिया मिले ओए यार वो देखी सुन मैं तो चला गया सर पिंड इधर छुट्टी वो बाद ही मैं पता लगा आया वहां तो उन्हें दसिया के जी वो छोटे मैं जी ने तेरी बीवी नु बाहर कढ़ दिता वो यार वो बड़ा खबीस आदमी है तेरे नाल एक बड़ी प्राइवेट करनी इधर मालका नाल पता नहीं की प्राइवेट की है कि वे मैनेजर बाहर और थां आप जी अरे क्वार्टर की कोई कुड़ी नहीं जी उन्हें छी हो मैं तो सोचना संदारा आवे तो कम करे कुछ तो फिक्र ना कर मैं हम जेलों बाहर आ ही गया ना तो एक दो दिनों के अंदर अंदर ही तुम्हें कतल की खबर अखबार च पढ़ ली लै भाई बड़ी देर की दुआ मंग रहा था मैं चल यार क्लब चली नहीं यार पहले मैं अपनी धी जीरा मिलागा जीरा मेरा आखा मन ला ऐश करेंगी बॉर्डर पर चली जाएंगी चंगी रहेंगी तेरी चीका इना कंडा तो बाहर नहीं जा सकती अज मैं अपने सीने की ठंड जरूर पावगा नाले तेन बॉर्डर भी पार कर आवा सारिया कुड़िया यही कहदिया ने पर मर्दी कोई नहीं वेख अपनी जवानी के दुश्मन न बन जी रहा नहीं तो हमें खून ही चरंगी होगी अपनी जवानी आप ही खत्म कर लेंगी Oh, my God.
जीरा ये तू की किता है जालमा तू मैनु जी जोगा नहीं छड्या मैं अपनी जिंदगी आपे खत्म कर लेगी जे दारे ने पता लग गया ते मेरे एक ही खून दे कतरे का हिसाब लगेगा भाई जी मैं जीरे इतने नहीं तू कौन मेरा नाम दारा है दारा जीरा जी जी आओ नहीं नहीं मैं नहीं पता कुमार है आहो आहो नहीं नहीं मैं नहीं बता अजीब बंदा है यार जीरा लाला जीरा एक लुटेरा तेरी धी की इज्जत लुट के लै गए थी उस इज्जत की खातर अपनी जान की कुर्बानी देती है कौन सी हो बार के जीरा तू कौन है मेरा नाम दारा दारा आहो नहीं नहीं मैं नहीं पता परेशान हो जाते साला यार बिल्कुल ठीक कह रहे बड़ा बहादुर आदमी नाजो साढ़े यार का मूड बहुत ऑफ है तेन ख्याल रखना चाहिए इन्होंने असं पसंद ही नहीं दूर दूर रेंदे और तुसी ते साडे कोल आओ बादशाह पट्टे के मार दे उस दिन रात ताडे कोल रहने असि बंदे हां बादशाह जादी है कोई शिकरे नहीं ते प्यार पट्टे बजदे ने शहजादीए माफ करना मेरे यार हेलो हां कौन हां गणेश सिंह राज जी बोल हां ठीक है हां हां ठीक है ओके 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 मेरी जान ओके डियर असलम गहरा सिंह बॉर्डर क्रॉस करके आ रहे हैं तो उन असला सास फैक्ट्री का नक्शा देख कर कहां से ले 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 ओ मंगल वाले दिन पूरे चार बजे तेनों पुरानी हवेली से कौन मिलेगा ठीक है ना पर असलम तेरा मूड क्यों ऑफ है कुड़ी ने बॉर्डर ऑफ पार्क सज्जन पर भेजना सी रोज कुड़ी ने मेरे काबू आने तो पहले ही अपने आप को खत्म कर लिया उस कुड़ी का नाम की है जीरा हमारा बगले में गोली का आवाज नहीं छोड़ेगा सब आवाज तो हम भी सुना मगर हम किसी को अंदर उड़ते तो नहीं देखा अरे तू अंदर उधर ही बैठा है ठा ठा के सारी पता मालूम हम तो फरिश्ता नहीं जो मार को मालूम होएगा कैसे बात करता है यार सारा सी साहब और बस्ती चाह रहा सी जो कह रहे थे कि तुसी बहुत जल्द मेरी मैनेजर की खबर अखबार में पढ़ना होगा अरे मेरी मौत भी तारे की मौत है मेरे बंदे आप ये लोग खत्म कर देंगे ओए मेरे बंदे आप ये लोग खत्म कर देंगे Thank you.
हम भी कंवारा है, तुम भी कहे, हम भी कंवारा है, तुम भी कंवारा है, लवली सिचुएशन है, लवली सिचुएशन है, प्यार का लोकेशन है, ओह डियर कम नियर, ओह डियर कम नियर, हर शय तुम्हारा है। यार कुरान थी किसने दो मिनट लेट आया क्यों खैसी जरा पहला आ जाना ना हाय जूली ने वो डांस की तेने वो जफन पाए ने वो मजे आए ने कुरान मैं क्या बीवी बच्चे ने को पता लग गया वो मैनेजर सेंटी फैन होया कि नहीं यार चार्ली बीवी बच्चे ने तो कोई पता नहीं लगा तो मैनेजर बच के निकल गया बच के निकल गया तो पेडू बच के जाएगा कि जो असि कतलदार आता घर ही लिया फिर तो सब अच्छा हो गई हो गए ना यार चाली पहले तो मेरे एक दुश्मन सी ना ते हुन तीन हो गए यार तू मैनू यह दस चौधरी कि दुश्मन ने आंडे देने शुरू करते दरअसल मेरे ही दुश्मन नहीं इस मुल्क के भी दुश्मन ने वो बड़े बड़े समगलर ने समगलर ने हाँ ते मुल्क ते दुश्मन ने यार चौधरी मैं बड़ा जलील जहा आदमी हाँ पर जिथे मुल्क की इज्जत का सवाल आ जाए मेरे जहा भी बंदा कुर्बान हो जाता यार इसकी शक तो मेरा ईमान के छड़ांगे तो नहीं होना अच्छा हूँ तू एक वादा कर कि तू ए सहूलिए बाहर नहीं जाएगा किस तरह जाना हूँ मैं तेन ऐसे ऐसे रूप देंगा ऐसे ऐसे रूप देंगा कि तू अपने आप न अपना पछाण सके काले वाल चिट्टे तो चिट्टे वाल काले तो आदन कोकोला प्या गहना सिंह के आने पूरा एक घंटा बाकी रह गया है उस तो बाद असि लखपति होवांगे फिर तू होवेगी मैं होवांगा इंग्लैंड से दिलकश नजारी मैनेजर शाहनवाज़ नहीं नहीं उसने इस लक्ष्य एक पाए भी नहीं मिलेगी
उन्हें भी बड़े बड़े नाल धोखे किए ने। साहब जी यहां कोई बंदा है धोखा दे। ठीक है ठीक है। उस दिन ते तू मेरे कोलो बच गया से, पर मेरा आज दा वार खाली नहीं जा सकता। जीरा दे खून दा इंतकाम लैण वास्ते मैं पूरे 4 बजे तेरे सिर ते पड़ रहा। अपने गुनाह दे अंजाम वास्ते तैयार हो जा। तेरा कातिल तारा। तारा सब कुछ इतने ना पहुंच जाए। पूरे 7 बजे एयरपोर्ट पहुंच जाए। करंसी लैंड तो बाद असि मुल्क छड़ जाएंगे। सानू किधर बाहर दारा ही ना मिल पवे। नहीं नहीं तू फिक्र ना कर, मैं खुफिया रस्ते वालों बाहर जा रहा। सलाम सरदार जी। गुरु जी फतेह। तुहाडा नाम गहना सिंह है ना? उत्ते माता नूं लाणा सिंह नजर आउणा। मैं मैनेजर शाहनवाज दा बंदा वां। ओ गुरु दा बंदा भावा शाहनवाज की होया पर बल्ले बड़ा भगत है अपने। अरे चार तां छूई अपड़न ते इक मिंट। कतल किया कुछ यह गल है। एक कुड़ी सी जीरा ओदे कुछ लगते ने मैनू 4 बजे कतल करने की चिट्ठी भेजती है। वो 4 बज लांदे कर लांगे कतल भी। कतल मरण तो पहले मैनू पछाण। मेरा नाम गहना सिंह नहीं तारा है। तारा तारा मैं उस मजलूम का बदला लैन लिया आया जिन्हों तू कल्या समझ के उसकी इज्जत लुटी सी। की गल है चौधरी, बड़ा घबराया है? मैं जीरा दे खून का बदला लै आया। ओए मुबारक चौधरी सार मंदा मुबारक। मैं मुबारक उदू दे जा ली जिस वेले मैं तेनू मजदूत मैनेजर की मां की खबर। कैसे बात करते हैं? अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। तुम लोग कौन लोग हैं? शरीफ आदमी या बदमाश है? आपको कौन सा चाहिए, शरीफ या बदमाश? हमारे को दोनों में से कोई भी नहीं चाहेगा। जाओ जाओ अपना काम करो, घर को जाओ जाओ। एक बात है, अल्लाह दरअसल बात यह है। कोई बात नहीं है, मैं कहते जाओ। बात तो सुन, एक बात सिर्फ एक बात। हम लोग रांची से आए तो हम क्या करेगा? ओ, ओ, आपने क्या करना है? आपके सेठ से हमको एक बहुत जरूरी काम है। बड़ी मेहरबानी। तुम सेठ से मिलने को है? हम तुम्हारे को एक बात बताएं? जी बताइए। हमारा सेठ जो है ना, जी जी, वो रनिलो के अलावा किसी शरीफ आदमी के साथ मुलाकात नहीं करते। जाओ। ए रात सांझी
Thank you.
कि उनका जवाब ना तकदीर ने मैंने दिता ते ना मैं तेन दे सकता। रजिया भैन इतने कोई बंदा तो नहीं आया? बंदा बंदा तो कोई नहीं आया, क्यों की गल है? वो कातिल है, उन्हें उन्हें मिल मैनेजर नु कत्ल कर गया है। मिल मैनेजर नु? आहो, पर कातिल कानून को बच के नहीं जा सकता। सदा दस जग देगा रब्बा होई की खता होई की खता होई की खता होई की बड़ी फूं फूं कर दी गई है। रोज आई नहीं उधार मंगनी यार, मैं आप परेशान हूं, मैं कितों दिहाड़ू? चाली मैं तेरे यारी गल करनी, मैं पता है मैं राती तेरे पिस्तौल दी ठा ठा भी सुनी है, सवेरे अखबार ही पढ़ लिया, बहुत चंगा कीता ही उस अखरोट ते मुंह वाले मैनेजर दे हत्थी पै गए। ये गल नहीं चाली, साथी मैनू मेरी बीवी मिली है। और सब तो बड़ा हो गया, मेरी जान खाबा वेख वेख के पागल हो गया। खाब नहीं यार, सच्ची मुची मिली है चाली है? पर उसने मेरे पीछे पुलिस लगी हुई सी, मैं उहदे नाल कोई गल नहीं कर सकिया, हुण सोच रहा कोई मौका लभ के ना उन्नू मिल के उहदे कोल अपने पुत्रां दा पता करा। यह जुलम ना करी यार, एडी जल्दबाजी करने की जरूरत है? देख तेरे पीछे पहले पुलिस लगी है, वो ही नौवे किधर तेरी बीवी ते मेरी बहन किसी मुसीबत इस पास जावे। यार चाली हुण सबर नहीं होंदा यार, जिते 20 साल सबर कीता है 4-5 दिन एवे लंघ जांगे। देख तू थोड़ा सबर कर ले, मैं तेन मिला देंगा, मैं तेरा यार हां। आहो तो तेन मेरी कसम, मेरा आखा मान, मेरी गल सुन। चंगी पहली मर गई, सारे दुख सौ गए सन, पर दारी नाल कड़ी दी कड़ी मिल के 20 साल पुराने जख्म फिर तो ताजा हो गए। की गल है, आज ते बड़े बन ठान के आयो? दस दे जे किते डाका मारे चले ते फिर ना दसी। वो बल्ले भी बल्ले, मैनू ते तू कोई नजूमी दी धी लगनी, चलिया ते मैं बिल्कुल ही डाका मारन वास्ते। किथे? शहर विच इक पढ़ी लिखी मेम दे दिल ते। सुन वे शीदिया खड़ीदिया, मैं टकरा मार मार के तेरा सिर पान देंगी। गल सुननी शालिए ते प्यालिए, मेरे नाल अदब अदाब नाल गल करया कर, नहीं तो मैं सचमुच तेरे ना व्याह नहीं करांगा। तू भी उल्टियां बुरियां गल्लां ना करया कर। ओ वेख ना, मैं ते एवें चीजा लै रहा सा। ए क्यों नहीं कहंदा, तैनू मेरा दिल तोड़न च मजा आंदा है। प्यारियां दे दिल तो ते बंदा अपना दिल मार देंदा है, ते तोड़ के सला सकदा है। दस शहरों मैं तेरे वास्ते की लैके आवां? अपना आप ले आ शालिए। शीतिया मेरा दिल कच तो भी कच्चा है, ठेडा मारन तो पहला सोच लवी। चलिए तू ते हासे नु सच समझ बैठी है, मैं ते शहर वकील होरां नाल जमीना दे मुकदमे बारे गल करन चलिया, ते मैनू हस के टोर। खैर नाल जा ते खैर नाल आ। अच्छा
रब राखा। मैं उन सारी गल समझ गया ते तू चौधरी साहब नू मेरा पैगाम दे दी कि उन्होंने पानी वाले मुकदमे की मैं पूरी पूरी पैरवी कर रहा ते हुण बेफिक्र हो जा। अच्छा जी मैं हुण चलना वकील साहब। ओ बैठ यार रोटी खा के जाई। ओ दस रोटी तो मैं खा के आया जी। पुत्र जी रोटी खा के आए ते दूध पी ले। दरअसल मां जी ढिड च कोई गुंजाइश ही नहीं हैगी जी। मां क्या है ते मां दे हथों दूध भी पी ले। अच्छा जी ले मैं तू बड़ी मेहरबानी मां जी दूध तो बड़ी दफा पीता है पर एहो जिहा स्वाद कदी नहीं आया। अच्छा वकील साहब मैनू इजाजत दिओ अल्ला वेली। ओ आ चल यार मैं भी कचहरी जाना तैनू राह चलांदा जावांगा। अच्छा मां जी वालेकुम। अच्छा मां जी वालेकुम। प्यो दौत दुआ मंगने वाले रीला याद रख मैं अपनी मौत तो पहले यह बंदोबस्त करांगा कि तेन मेरे जदाद से कुछ भी ना लगे। मैं परसों शहर जावांगा ते वसीयत लिखावांगा ते अपनी जदाद तो लौट कर देंगा। कार ना सुन ले अब्बा जड़ा तू एक झूठा सीधा चौधरी पुत्र पाल के रखे है ना ये कहने ना लग। दौलत अज भी मेरी है कल भी मेरी होगी ते मैं तेरे को लैके दसांगा। जा तो हो जा तू ते सीधा दी जुटी दिलीस नहीं करता। वकील साहब वाली बदमाश से मुकदमे की फाइल सारे हवाले कर दे। अच्छा तो वाली बदमाश में सजा करो इस तरह बचा जाता एक लिलो पुत्रो बाली बदमाश दे मुकदमे दी फाल। चौदह मुकाबला तक मैं भी अपने आ रही हूं ताडे को बड़ी मदद की थी। ते ले मेरा कार्ड जे कभी तेन मेरी लोड़ पवे ते इस पते ते आ जा। वकील साहब मैं उन्हें राह तो बहुत दूर निकल गया जिथे मैनू वकील की लोड़ पवे। और
ਆ ਬਈ ਸਾਡੇ ਬਰੰਟਾ ਆ ਗਏ ਨਹੀਂ ਸ਼ੀਤਿਆ ਜੀ ਹਾਂ ਹਾਏ ਵੇਖ ਖੁੰਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿਕਵਾ ਕੇ ਆ ਗਏ ਉਹ ਐਵੇਂ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਗੁੰਡਿਆਂ ਨਾਲ ਹੱਥ ਜੋੜੀ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਧਰੇ ਉਹ ਸੈਂਡਲ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਟਾਕਰਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਟਾਕਰਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕੋ ਚੰਗਾ ਸੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇ ਖਲਾਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਹੋਈ ਖਲਾਸੀ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਹੈ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪੱਲਾ ਤੇਰੇ ਗਲ ਚ ਪਿਆ ਰਵੇਗਾ ਮੇਰਾ ਧਰ ਜੇ ਛੱਡ ਦੇ ਮੈਂ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਪਾਂਗਾ ਜੀ ਫੇਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਜਾ ਵੀ ਟਾਂਗੇ ਵਾਲਿਆ ਉਹਨੇ ਆਪ ਘਰ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜਾ ਵੀ ਟਾਂਗੇ ਵਾਲਿਆ ਸਨਾਨਾ ਗੌਰਮੈਂਟ ਦਾ ਆਰਡਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬੜੀ ਲੜਾਕੀ ਕੁੜੀ ਹੈ ਤੌਬਾ ਤੌਬਾ ਸ਼ੀਤਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਰੋਕਿਆ ਪਿਆਰ ਦਾ ਦੌਰਾ ਪਿਆ ਹੋਣਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਦੌਰਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਨਾਦਰ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚਮਚਾ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੁਣਿਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦਾ ਮਨਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਵੱਡੇ ਚੌਧਰੀ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਆਹੋ ਮੈਂ ਨਾਦਰ ਦੀ ਚਾਹ ਲੈ ਕਦੀ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿਆਂਗਾ ਪਰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਪੈਗਾ ਛਾਲੀਏ ਉਹ ਕੀ ਸੁਣ दुश्मनां नूं विखाई देने तू ते सियाने भी होई पर अब्बा मेरा मन ही नहीं ओए हुण मैं आप बना लांगा ते तैनूं मैं इहो जिहा इनाम देंगा तू सारी हयाती याद रखेगी सचमुच Thank you.
ਸੰਗ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਵੇ ਸੰਗ ਵੀ ਤੇਰਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਸੰਗ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਵੇ ਅੱਜ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਚੰਨ ਸਜਣਾ मेरे रस्ते चो आप ही हट गया सी पर सब ती किसी ने अपने हाथों ना ले कुटांगा आइजिंचा तारे की तस्वीर तू इन जान ली नहीं नहीं मैं तो एवं अंदाजा ला लिया सी उस दिन तुसी कह रहे सो ना कि तुसी तारे नां दे मशहूर कातिल नूं लभ रहे हो अज तुहाडी फाइल इस तस्वीर देख के मैं समझे ओह ही होवेगा तेरा अंदाजा बिल्कुल ठीक है मैं देख रही हूँ कि ऐसी शक्ल कितनी मासूम ते बोली है ऐ किसे मफरूर कातिल की शक्ल नहीं हो सकती रजिया पैन दरअसल तू आप बड़ी भोली पाली ते मासूम है इसलिए तेन एक मफरूर कातिल का चेहरा भी मासूम ते भोला पाला लगता है तेन शायद यह नहीं पता कि कितना खतरनाक हो सके ते कानून इसकी कितनी सख्त लोड़ है कानून इसकी लोड़ है
ते मैं सोच रही हाँ ये बीवी बच्चियां नूं इहदी किन्नी लोड़ होवेगी। ए विचारा कानून तो लुकता छुपता अपने बीवी बच्चिया तो दूर दूर रहने ते किन्ना मजबूर। जदों का मैनू यह पता लगा कि डिप्टी ने मेरी बीवी नूं अपनी भैन बना के इन्ने साल मेरी इज्जत की हिफाजत की थी ते यकीन कर यह सोच के मैनू उहदे ते प्यार आने लग पैंदा। यार तू मैनू यह दस कि जे घोड़ा घाह नाल प्यार करेगा ते खाएगा की अमृतियां। मैं ते कहना डिप्टी दे करों छेती नाल मेरी भरजाई नूं सेंटी फैन करके लै। मैं रजिया नूं मिलके ना उहनूं लै के हुणे प्राइवेट दे घर पहुंचना ते तू भी उत्थे पहुंच। मैं तेरे को पहला पहुंचा। सब अच्छा सब अच्छा सब अच्छा। अपने आप नूं प्रवन दे हवाले कर। अजे मेरी जिंदगी का मकसद नहीं पूरा होया डिप्टी। जदों मकसद पूरा हो गया मैं आप चल के तेरे को थाने पहुंचांगा। ये मेरा वादा है। नसन की कोशिश ना करें दारिया नहीं तो मेरी गोली तेरी मौत का परवाना बन जाएगी। पिस्तौल नीमा करके गल कर डिप्टिया। मैं भी नत्था नहीं पर मेरी गोली तेरी मौत का परवाना नहीं बन सकती। तेरा खून करन लई पहले मैं अपने जमीर का खून करना पड़ेगा। एक मुजरिम का जमीर की होता कातला। मैं कातिल ना कर डिप्टिया। मेरे हाथ विच है पिस्तौल तो मेरे हाथ विच तेरे है सलील मुआशरे ने फड़ाया है जिड़ा बेगुनाहां नूं सजावां दवांदा है ते किसी की धी भैन की इज्जत लुटना अपना हक समझता है। इस पिस्तौल नूं तुम अपनी इज्जत की हिफाजत लई फड़े। ये पिस्तौल फड़ के तू कानून नूं अपने हाथ विच लिया। पिस्तौल छुट दे मैं तेन इंसाफ दवावांगा। ओ वेला लंघ गया डिप्टिया। मेरे नाल जो बेइंसाफी होनी सी हो गई। मैनू तेरे इंसाफ की लोड़ नहीं। जा ले जा अपने इंसाफ नूं। मैं तेनू लैके जावांगा। उन लै डिप्टिया मेरा नाम ही तारा है। ओ मैं तेरे वर्गे कई तारे देखे ने। मैं तेनू हिट के लै जावांगा। तू मेरे टोटे करके ले जा सकना सालन नू नहीं ले जा सकता। वद अगे बात मैनू डर गया डिप्टिया। मैं तेनू कहा सी ना कि नहीं मारना। मैं तेनू मार भी नहीं सकता। पहले पिस्तौल भी लै जा तो मैनू फड़ के भी विखा। Oh!
जख्म तो कोई खास नहीं, बेहोशी की वजह कोई दिमागी सदमा लगता है। मैं हमने इंजेक्शन दे देना, इन्हें होश आ जाएगी। डॉक्टर साहब एक तकलीफ करना, यह मेरा कार्ड है, जरा मेरे घर टेलीफोन कर देना। मैं एक मफरूर कातल का ताकुब कर रहा था, एक्सीडेंट हो गया है, मेरी बीवी आ जाएगी, मैं मेरा ड्यूटी पर हाजिर होना बड़ा जरूरी है। थैंक यू डॉक्टर। प्राइवेट बड़ा कम ना बनता है विवाह। ओ चौधरी, पुलिस को बच के आ गया तू? आज तो बच के आ गया प्राइवेट, पर यार उन तख्त हो या तख्ता, आज मैं रसिया ले आवांगा। वो तख्ता ही होएगा तो भी दुश्मन का, मैं क्या देख ऐसा कुछ चार्ली देख के तो पता नहीं किधर भसूड़ी नस गया। मेरे ख्याल जो तेरे मगर ही प्राइवेट करन गया, पर कोई गल नहीं, आ देख इस दाड़ी दे विच पुलिस की तेरे अपने रिश्तेदार तेन नहीं पहचान सकते, लग जाएगी तो बिल्कुल ही बदल जाएगा तू, जो मर्जी करता फिर परवाह ना कर तू। हाँ बाबा बूटी वाले जाना है, वो तो बॉर्डर के नाल कर देंगे। आहो जाना नहीं करना ही, जो बनेगा उसको डबल देंगा। तो डबल देंगे? आहो जब मेरा काम हो गया तो तेनू इनाम भी देंगा। पहले तेरा दुश्मन सी, हुन तेरे मुल्क का भी दुश्मन है। मुल्क के दुश्मन का खात्मा करना मुल्क के हर बंदे का फर्ज है। रजिया नू तो फिर भी मिल लेगा, ये मौका फिर नहीं मिलना। सोचने की लगते हैं बाबा, जाना है कि नहीं? बैठो बाबू जी, बच्चे बंदे ने पता नहीं की पापड़ वेले बैठे। बाबा तेरी गड्डी का इंजन कमजोर लगता है। देखने च कमजोर लगता है बाबू, एक झटका भी नहीं लगना तो तू अपनी मंजिल से पहुंच जाना। और फिर तो सवार ही आ जाएगा सब। अच्छा पर बाबू मैनू तेरा फेरा खैर तो नहीं लगता। वो खैर ही है बाबा, डरन वाली कोई गल नहीं, मेरा बंदोबस्त बड़ा पक्का है। कच्चे कम मैं भी नहीं किते बाबू, पिछले दो हफ्ते अज दो बंदे नू बॉर्डर पार कराया है। और फिर तो तू छुपे आरोप तुम निकले है, तेरा फुर्ती विखा, मैं छेती बॉर्डर से पहुंचना है। मैं उस तो भी छेती तेन पहुंचा दिया, घबरा ना। तेनू मेरे प्यू की जायदाद नहीं सी मिलने, तो वेखना की है ठा ठा करके जला किस्सा पाक कर दे। करांगा जबरू। और सोचन की लगते हैं? मैं चाहना है सबाब इतनी घट, इसलिए कि आज रात पहनते हैं तू तो मुल्को बाहर टुर जाना है। ऐ सवाब भी खट लेना नादरिया, पर पहला तू मेरी रकम मेरे हवाले कर दे। माल अल्लाह जबरू पूरा 50,000 रुपया। ओए खुश कर देता ही दोस्ता, दसा मेरे यार दिया दुश्मना तेन किनिया कर गोलियां मारा, और तेन पता तेरी सदा। मेरे हाथ खोल दे जबरू, और तेन आजाद कर दे, और तू तो मेरे जुर्म का चश्मदीद गवाह है। तेरी मौत ते हुण होर भी जरूरी हो गई है, दस सोए मैं तेन किस तरह मारा, हुण तेरी जिंदगी मेरे हाथ च है। जिंदगी मौत ते रब दे हाथ ही जबरू, उन्हें मैनू नादर कोलों बचाया ते तेरे कोलों भी बचा लेगा। ओए नादर कोलों ते बचा लिया सू, पर मेरे कोलों कोई नहीं बचा सकता। ओए बुढ़िया तू इंज लगता तेरा सिर फिर गया। ओए जे मेरे जे सिर फिरे ना होंदे तेरे जे कातला ते डाकुआ दे सिर कान तोड़ दे। मैनू पछाण आए तारिया तू? ओए मैं तेनू कहा सी ना तेरा फेरा खैर दा नहीं, अज मेरे हथों तेरी जिंदगी दी आखिर फेंकी होए। Oh, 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 oh
चुकला चपलू। तू भी हाथ चुक ले दारिया। कानून दी पौंद कातिल दी कबर दिया कंधा तक होंगी है। दोवें मुजरिम मेरे हाथ से चो। तुसे आन दी हमें तकलीफ की थी डीटी साहब। काम मुका के ताड़े कोल में थाने आप ही पहुंच जाना सी। जे तुसी आ ही गया ते ऐला सब अच्छा। हम दासा डिटिया तू मेरी हिरासत विच है कि मैं दारिया मेरी जिंदगी तेरे लिए खतरे का अलार्म है फिर तू मेरे वलां दी मौत दे अगे क्यों हो गया डिप्टी साहब तुहाडे मेरे ते बड़े ही एहसान ने जिंदगी दिया फरिश्तिया आज तू मेरी जान दो बंदियां को बचाई है मैं तेरा शुक्रिया किस तरह अदा करा जा पुत्र जवानी मार ते जाके मां बाप दे गले च ठंड पा मां प्यो दी ते आज तक मैं शक्ल भी नहीं जे देखी मैनू इस पिंड ते चौधरी अला बख्श ने पालिया ओही मेरा प्यो है ते ओही मेरी मां है चौधरी अला बख्श मेरा ताया मैंने तेरे खून चो अपने खानदान के खून की मैं खा ली सी पुत्र तेरे मेरे खून का रंग भी एक है तेरा नाम की मैं शीता कहते ने शीतिया मेरे ताए को मेरा सलाम कही सीधा नहीं तू सीधा नहीं तू मेरा गुलू है गुलू पुत्र अखे बन के ऐसी मेरे साल की लगी अग ठंडी कर दिया पुत्रा भाजी गुलू बड़े गुलू गुलू मैं मेरे गुआचे लाल मिला उन दिन मेरी जिंदगी का कोई मकसद नहीं ऐलो तुसे भी अपना फर्ज पूरा कर लो मैं उस कातिल की जान किस तरह बचा सकता मां जी जिन्हें एक मासूम औरत ने साग मुझा दिता तैन ओदी जान बचानी पड़ेगी हमीद इसलिए कि वो तेरी मां की जान तो प्यारी सहेली का सुहाग है मां की सहेली का सुहाग बचाने लिए किसी मासूम के सुहाग के कातिल सदा तो बचाना बड़ी बड़ी नाइंसाफी है मां जी ते नाले यहोजे बदकिरदार इंसान की बीवी अखवान तो ज्यादा बेहतर है कि ताड़ी सहेली बेबाज है हमीद मां की सहेली भी मां होती है हमीद ते तू एक सुहागन मां बेवा होने की बदवा दे रहा है मां जी एक थप्पड़ मेरी दूसरी गल से भी मार लो मां जी पर शायद तुम हल तक यह पता नहीं कि जिस मुलजम की जान बचाने की तुम सिफारिश कर रहे थे उस मुलजम का एक पहला कतल नहीं उसकी सारी जिंदगी चोरी ते कतलो गारत च गुजरी है मां जी बेवकीला तेनू ओदे ते लगे सिर्फ उन्हें इल्जाम का ही पता है जड़े दुनिया ने लाए ने जे तू अपनी अखां नाल लगे ओदे सीने ते ओ जख्म देख ले जड़े इस जालिम जमाने ने उस मजलूम दिया नेकियां दे सिरे च दिते ने ते तेरा कलेजा फट जाए तेनू पता है वो कातिल क्यों बनया तू जाने के चोर क्यों बनया सी तेनू तो सिर्फ इना पता है मां जी के मुलजम ने एक पुरानी दुश्मनी का बदला लैन ले मिल मैनेजर नु कतल किया ते ओ दुश्मनी की सी ए तेनू मैं दसनी हां
कोई तेरी मां की इज्जत हाथ पावे तो दस तेरे प्यो सलूक करना चाहिए। मां जी, मां जी, पर कानून हाथ च किसी हाल च नहीं लाना चाहिए। विरोध तेरा कानून कितने सुता होंगे जो बेगैरतों के हाथ किसी की इज्जत वाल बढ़ते हैं। जे कोई गैरतमंद अपनी इज्जत वाल वधे हुए हाथ में वड़न लई हाथ चुके ते तेरा अंधा ते बोला कानून उन्हें चोर कहंदा है ते उहदे हत्थां च हथ कड़ी पा लैंदा है। तेरा कानून कहंदा है कि मेरी सेवी का सुहाग चोर ते कातिल है ते तेरी मां कहंदी है कि वह बेगुनाह ते मजलूम है। ऐ मेरी सेवी की दुख भरी कहानी, जे तू हुण भी उन्हें बचाने की कोशिश ना की ते हमीद तेरी मां तेनू दुध नहीं बख्शेगी। अस्सलाम वालेकुम वकील साहब। आओ आओ चौधरी साहब बैठो। बहन का टाइम नहीं वकील साहब, मैं तो इसलिए आया कि तुसी वो मिल मैनेजर के कतल के मुलजम सरदार उर्फ दारा के मुकदमे की पैरवी करो। वो सानू तां दा विछड़िया पुत्र चौधरी सरदार है, तुसी उहदी जान बचाने लई जिन्नी भी फीस मंगोगे मैं देने लई तैयार हाँ। मुलजम सरदार तुहाडा पुत्र है? भतीजा है, पर पुत्रां तो वध है। इसका मतलब है कि मुलजम के उत्ते लगे इल्जाम के बारे में तुसी मैनू तफसील नाल दस सकते? तफसील नाल तो नहीं, मैं सिर्फ तुहानू इन्ना क दस सकना कि दारे ते लगे जिन्ने भी इल्जाम ने उन्हां दा मुलजम दारा नहीं सी, मैं सां। एक गरीब कामे दी धी नाल शादी करन दे जुर्म च मैं दारे नू अपनी हवेली च निकल जाण दा हुक्म दिता सी। दुध तो भी वध चिट्टी चादर अपने ते अपनी बीवी ते पा के टुर गया सी। अजीब गल है, मुलजम तुहाडा पुत्र है ते मेरी मां जी दी सहेली दा खामत है। की आखे जे वकील साहब, मुलजम तुहाडी मां जी दी सहेली दा खामत है? फिर तुहाडी मां जी नूं मेरे नूंह दा जरूर पता होना। वकील साहब, तुसीं अपनी मां जी नूं मैनूं मिला दिओ, शायद ओह मैनूं मेरी नूंह दा पता दस देण। हमीद पुत्तर, इहनां नूं कह दे कि मेरी सहेली कमी दी धी है, ओह इहनां दी नूंह किस तरह हो सकती है। ते नाले उन्हें नूह कहने तो पहला चंगी तरह सोच ले, किधरे इन्हां दी पग दा शिमला नीवा तो नहीं हो जाएगा। तीए, असी 20 साल अपनी गलती ते पछता के अज तेरे को अपनी नूह दा पता पूछ रहे हैं। छेती नाल दस मेरी नूह कित्थे गए ते किस हाल च। चौधरी साहब, अपने मुंह तुत्कार के घरों कटे पुत्रां दीआं बीवियां किस हाल च रहिंदियां ने, ये ओही जानदियां ने जिन्हां ने अपने कमी प्यू को लै हुई गल सीखी होंदी है कि अपने सिर दे साई नाल ही जियो ते उहदे नाल ही मरो। मैं तुहानूं सिर्फ इन्ना ही दस सकनी हाँ कि उस कमी दी धी नूं कहण दा चाह लैके आयो, उस जमाने दीआं सारीआं सख्तियां सह के भी जिउंदी है ते शीं वर्गे दो जवान पुत्रां दी मां है जिन्हां विच्चों इक वकील है ते दूजा अपने दादे दे बुढ़ापे दा सहारा बनिया होया। मैनू होर ना दफा, एक बारी तू मैनू मेरी नूह ना मिला दे, मैं उहदे अगे हाथ जोड़ के अपनी गलतियां दी माफी मांग लांगा। चौधरी साहब, रजिया मेरी नूह, मेरी धी, रब दा फज़ल माफ कर दे। मैनू होर गुनाहगार ना करो चाई साहब, मैं उससे प्यू दी धी हां जिदा डोला टोरन ने तुसी 500 रुपया सलामी दिती सी, तुसी मेरे भी मौसम हो ते मेरे प्यो दे भी। हमीद, ऐ तेरे दादा जी ने, तेरा गुल्लू तेरा सक्का भरा है। भाईजान, ओए दरतियाम मेरे वकील पुत्रा, तेरे सदके जावा लादी वकील साहब, और तू मेरी अखां दे तारे ते अपनी मां दे सुहाग नूं बचा लै। अदालत मुलजम दारा दे वकीले सफाई नूं बहस करन दी इजाजत दिंदी। योर ऑनर, आज मैं इस भरी हुई अदालत में दसना चाहना कि मुलजम ने अपनी जिंदगी का पहला जुर्म कदों किथे ते की कीता सी। योर ऑनर, मुलजम ने अपनी जिंदगी पहला जुर्म आज तो 22 साल पहले
नूरपुर के गरीब कामे की धी की इज्जत में एक बदमाश के हथों बचा के दिता से। जो एक बदमाश एक गरीब की धी सगना वाली मेहंदी के परे हथा परी बारात चुक के नसन ले आया से। उस वेले कानून के हाथ दूर सन, चौधरी दारे के हाथ मजबूत सन, लिहाजा इन्ना मजबूत हथा ने एक बदमाश के हथों एक गरीब से बेसहारा कुड़ी के मेहंदी वाले हाथ छुड़ा लिया। दूसरा जुर्म चौधरी सरदार ने उस वेले किया से, जो एक मजबूर से बेगुनाह कुड़ी की बारात वापस जा रही थी। तंग नजर लोगों ने गरीब की धी चौधरी दारे के रात रह के वापस आने का ताना दिता। चौधरी सरदार एक गैरतमंद कामे की लुट की इज्जत का जनाजा देख ना सकिया। चौधरी सरदार ने उस कामे की धी ब्याह कर लिया। योर ऑनर, गरीब की जान बचाने के इल्जाम चौधरी दारे उस इज्जत को अपनी इज्जत बनाने का जुर्म करना पाया। उस जुर्म के इल्जाम अपने तय दे करो इस तरह निकलना पाया जिस तरह राजा फकीर बन के निकलता है। अपनी बीवी के नाल मेहनत मजदूरी करके पेट की अग बुझानी चाहिए तो मिल के शिफ्ट इंचार्ज ने गैरत पर हाथ पाने की कोशिश की। उस बगैरत की दुश्मनी चोरी का इल्जाम बन के मुलजम की हस्ती बस्ती जिंदगी जुर्म के रस्ते घसीट के लै गई। इस परी अदालत अज जो गरीब कामे की धी भी मौजूद है, मुलजम शौहर भी, वकील पुत्र भी। योर ऑनर, मेरे प्यो न चौधरी तो मुलजम बनाने वाला इसका नेकीकरण का जज्बा है। मैं अदालत में दरखास्त करना कि इस शख्स के सीने में इसका नेक ते नरम दिल कट के उनकी जगह से एक मकरो फरेब का काला पत्थर रखता जाए और उस तो बाद एक ऐसा कानून बनाया जाए कि जिस दे विच कोई किसी की लुटी इज्जत वाल वेख के मदद ले हाथ ना चुके, कोई किसी का साथ ना दे, कोई किसी कमजोर का सहारा ना बने, कोई किसी नाल नेकी ना करे, क्योंकि इस मुआशरे में सब तो वड्डा जुर्म नेकी। मैं और कुछ नहीं कहना चाहता योर ऑनर, हुण मेरे प्यो नूं बेशक फांसी की सजा दे दिओ। थैंक यू योर ऑनर। मुलजम सरदार मोहम्मद उर्फ दारा अपनी सफाई च कुछ कहना चाहता तो कह सकता। जज साहब, अमीर गरीब खून ते खानदान का झगड़ा साढ़े मुआशरे का पुराना झगड़ा है। कुछ लोग कहते ने गरीब अमीर चौधरी के कामे के खून की सांच कदी नहीं निभ सकती, पर मैं कहना वह मेरे ऐस वकील पुत्र की शक्ल के शीशे विच अपना मुंह वेख के शर्मिंदा हो जाए। मैनू फखर है जज साहब, मैं अपने ताए आला बख्श की मुखालफत के बावजूद एक मुजारे की धी नाल व्याह करके जेड़ी खून की सांझ बनाई सी उसकी तड़प ते ला अज जिस इंसाफ की अदालत विच अकल ते अन्या लई दीवा बन के बल रही है। वेखो लोगो, एक गरीब मुजारे की धी दे लहू विच एक चौधरी की जिंदगी बचाने का किन्ना जोश है। पर एक गल जरूर कहांगा, इस जज्बे च मेरा पुत्र एक गलत गल करके है कि नेकी इस मुआशरे च बहुत वड्डा जुर्म है, पर मैं अपने दोवां पुत्रां नूं इन्नी गल जरूर समझावांगा जज साहब कि इस मुआशरे च नेकी सब तो वड्डी कमाई है। कुछ लोग अपनी औलाद नूं जायदाद की विरासत दे के मरते ने, पर मैं अपने दोवां पुत्रां नूं नेकी करन दे जज्बे की विरासत दे के मरना चाहना। सब का शुक्र है मेरी निकी जी नेकी दे सिले च सब ने मैनू बड़ा वड्डा सिला दिता है। हुण मैनू मौत तक कोई डर नहीं जज साहब, कोई डर नहीं जज साहब। अदालत के नजरिए के मुताबिक मुलजम तारे नूं इस जुर्मां की सजा पहलों भी मिलती रही है। जे वेख्या जाए तो उसने सारी जिंदगी एक सजा की तरह गुजारी है। इसलिए मुलजम दारा उम्र के इस मोड़ से रैत का मुस्तैक है। इस जिंदगी का एक दूसरा पहलू जिसने अदालत की सोच में मुलजम लिए रैत की गुंजाइश पैदा की है, यह वे कि मुलजिम ने अपनी जिंदगी नूं खतरे विच पा के कानून दे एक मुहाफिज DSP मिस्टर अफजाल अहमद की जान बचाई ते मुल्क ते कौम दे दुश्मनां ते स्मगलरां नूं खत्म करन विच कानून की मदद की थी। DSP मिस्टर अफजाल अहमद ने अपनी रिपोर्ट विच जिस तरह मुलजम दे इस जज्बे की तारीफ की थी है, उस नूं मद्देनजर रखदिआं होइआं अदालत मुलजम नूं सजा विच खास रियायत दिंदी है ते चौधरी सरदार मुहम्मद उर्फ दारे नूं 7
साल कैद का मुशक्कत का हुक्म सुना दी है। जीते रहो मेरे पुत्र सजिया, हूं तो अथरू पूंज ल रब ने चाहे तो मैं सत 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 पलंज गुजार के आ जा। लोग गुरमन्ने जी फड़ो अपनी नौ का हाथ अपने हाथ में कटो एक पंजा का नोट।